हेलो डियर स्टूडेंट्स, दिस इज़ द फुल प्लानिंग ऑफ ज्योमेट्री फॉर कमिंग एग्जामिनेशन सीबीएसई फॉर बेसिक एंड स्टैंडर्ड मैथमेटिक्स। आई हैव ओनली थ्री थ्योरम्स फॉर दिस ईयर, मान लीजिए पक्का आएंगे, बट वन थ्योरम इज ऑल्सो वेरी इंपॉर्टेंट। दिस थ्योरम इज दिस ओ पी इज परपेंडिकुलर टू द एक्स वाई। कम ऑन, लेट्स वी स्टार्ट। फर्स्ट थ्योरम इज बेसिक प्रोपोर्शनैलिटी थ्योरम और थेल्स थ्योरम। थ्योरम वन, स्टेटमेंट इज इफ ए लाइन इज ड्रॉन पैरेलल टू वन साइड ऑफ ए ट्राइंगल इंटरसेक्टिंग द अदर टू साइड्स, देन इट्स डिवाइड्स द टू साइड्स इन द सेम रेशियो। यू हैव थ्री और फोर हेडलाइंस। नंबर वन, गिवन ए ट्राइंगल ए बी सी, लाइन एल इज पैरेलल टू द बी सी, इंटरसेक्ट ए बी एट डी एंड ए सी एट ई, राइट? सो दिस इज योर लाइन एल। नाउ सेकेंड पॉइंट इज टू प्रूव ए डी अपॉन डी बी इक्वल टू ए ई अपॉन ई सी। सो दिस इज योर टू प्रूव। नाउ construction is very important for every theorem. Without construction, I don't think any theorem can be proved. So please go through the construction. What construction says? Construction is join BE and CD. See the figure. Dot line is, this is the BE and this is the CE. And EL perpendicular to the AB or AD also, and DM is perpendicular to the AC and AE, right? Now so proof start. Now we know that areas of the triangle on the same base between the same parallel lines are equal, hence we have area of triangle BDE is equal to area of triangle CDE. Dhyan se dekhiye, area of triangle BDE, this triangle, very good, and area of triangle C, D, E. These two triangles are on the same base. या तो आप base DE को ले लीजिए तो parallel आपका BC हो जाएगा, या base BC को लीजिएगा तो DE आपका parallel हो जाएगा. Come to the point. First we will find out the area of triangle ADE and ratio with the area of triangle BDE. Remember, this perpendicular is very important. So when you find out the area of triangle ADE, it will be half base into height, half AD into EL. And area of triangle BDE, that will be half BD into EL. Some student confuse here, sir, BD is base is this and why it is the perpendicular here? You see, this line is continue passing through L. So this EL is perpendicular on AD and DB and AB also. I think it's clear now. So EL, EL cancel out, half half cancel out, and AD upon DB, that is equal to the area of triangle ADE and area of triangle BDE ratios. Similarly, you can write here area of triangle ADE and area of triangle CDE. ये left side का program हो गया, अब right side के program में आइए, again area of triangle ADE and the area of triangle CDE, right? So same, half base into height, half AE into DM, and CDE का area half EC into DM, cancel out हो जाएगा half and DM, so it is AE upon EC. So in first sentence we already clear about it कि area of triangle BDE is equal to area of triangle CDE. तो BDE देखिए denominator में है, CDE denominator में है, and ADE area is the same area of triangle AD in numerator. So from first and second we can write here AD upon DB, that is equal to AE upon EC. So again I would like to repeat, first you learn the statement, if a straight line is drawn parallel to one side of a triangle intersecting the other two sides, then it divides the two sides in the same ratio. NCRT mein two distinct points bhi diya hua hai, no problem. But in this sentence, meaning is clear. So now let's we take next theorem. Next theorem is Pythagoras theorem. Very important.
एंड फॉर द पॉइंट ऑफ व्यू की थ्योरम तो आती ही है, साथ ही साथ में इस पर क्वेश्चन बेस्ड जरूर आते हैं. सो माई फर्स्ट स्टेटमेंट फॉर द पाइथागोरस थ्योरम, स्टेटमेंट लर्न करना हर स्टूडेंट्स के लिए बहुत जरूरी है. इन ए राइट एंगल ट्राइंगल, बिगिनिंग ऑफ द पाइथागोरस थ्योरम स्टार्ट फ्रॉम हियर. इन ए राइट एंगल्ड ट्राइंगल द स्क्वेयर ऑफ द हाइपोटेन्यूज इज इक्वल टू द सम ऑफ द स्क्वेयर्स ऑफ अदर टू साइड्स. सी गिवन में है इन ट्राइंगल ए बी सी राइट एंगल एट बी. ये देखिए, इफ राइट एंगल इज गिवन बी सो अपोजिट साइड ए सी विल बी हाइपोटेन्यूज. सो कम टू द पॉइंट टू प्रूव. स्क्वेयर ऑफ द हाइपोटेन्यूज मीन्स ए सी स्क्वेयर इज इक्वल टू सम ऑफ द स्क्वेयर्स ऑफ अदर टू साइड ए बी स्क्वेयर प्लस बी सी स्क्वेयर, राइट. सो कंस्ट्रक्शन इज हियर, बी डी इज परपेंडिकुलर टू द ए सी, दिस डॉट लाइन इज द परपेंडिकुलर, बोथ साइड वी कैन मेक राइट ट्राइंगल. प्रूफ स्टार्ट नाउ. फर्स्ट वी विल टेक ट्राइंगल ए डी बी एंड ट्राइंगल ए बी सी. ए डी बी ट्राइंगल नंबर वन एंड ए बी सी इज होल ट्राइंगल. आई थिंक इट इज ट्राइंगल नंबर थ्री ले लेते हैं एंड दिस इज ट्राइंगल नंबर टू. सो इन दिस टू ट्राइंगल एंगल बी इज इक्वल टू एंगल डी. वॉट इज रीजन? ईच 90 डिग्री. एंगल ए इज इक्वल टू एंगल ए कॉमन इन दीज टू ट्राइंगल, एंगल ए फॉर ए डी बी एंगल ए फॉर ए बी सी. सो इफ टू ट्राइंगल्स आर सिमिलर बाई ए ए ए क्राइटेरियन देन देयर करस्पॉन्डिंग साइड्स आर इन द सेम रेशियो. फर्स्ट वी विल टेक ए डी अपॉन ए बी इज इक्वल टू ए बी अपॉन ए सी. हमने डी बी छोड़ दिया, बी सी छोड़ दिया क्योंकि हमारे काम का नहीं है. नाउ क्रॉस मल्टीप्लाई, ए बी स्क्वेयर इज इक्वल टू ए डी इंटू ए सी. सो दिस इज योर इक्वेशन नंबर वन. सिमिलरली या अगेन वी टेक ट्राइंगल नंबर टू सी डी बी एंड ट्राइंगल थ्री इज ए बी सी. सो अगेन वी राइट हियर एंगल बी इज इक्वल टू एंगल डी और बी डी सी दैट इज ईच 90 डिग्री. एंगल सी इज इक्वल टू एंगल सी कॉमन इन दिस टू ट्राइंगल्स. सो ट्राइंगल सी डी बी इज सिमिलर टू द ट्राइंगल सी बी ए बाई ए ए ए क्राइटेरियन. अगेन if two triangles are similar their corresponding sides are in the same ratio. cd upon bc, dekhiye idhar dekhiye order mein, cd upon cb that is equal to bc upon acd, isko bc upon ac. so it is cross multiplied, bc into bc become bc square, bc square is equal to cd into ac. so it is equation number 2. when we add these two equations, so left hand side become ab square plus bc square, see this side, right hand side will be ad into ac plus cd into ac. ac is the common in these two, so in bracket ad plus cd, see the figure, when you add ad and cd become ac, so ac into ac become ac square. so sum square of the hypotenuse is equal to the sum of the squares of other two side. this is the Pythagoras theorem, hence proved. Let's we take next theorem number 3. This theorem is very important in the chapter of circle. Please see very carefully. The statement is the tangent at any point to a circle is perpendicular to the radius through the point of contact. The point of contact is P. Joining from the center is OP. Tangent is XY. Theorem is prove that OP is perpendicular to the XY. No problem in given, a circle with center O is given. You can write directly C O comma R, because circle ki definition mein kya aata hai, circle is a set of center and its radius, XY is a tangent, this is given. So we have to prove that OP is perpendicular to the XY. Now proof start. In this proof we write construction also, let Q be any point on the XY. ye dekhiye humne XY ek point liya, क्यू एक पॉइंट लिया एक्स वाई पर, ज्वाइन ए क्यू, डॉट लाइन से देखो ये ज्वाइन भी किया हुआ है हमने. देन ओ क्यू इज ग्रेटर देन ओ आर, यस इट इज ग्रेटर देन ओ आर बिकॉज ओ आर इज द रेडियस, अंडरस्टैंड. ओ आर इज इक्वल टू ओ पी, नो प्रॉब्लम, बट वी विल कंपेयर ओ क्यू इज ग्रेटर देन ओ आर, सो हैंस ओ क्यू इज ग्रेटर देन ओ पी. यस ऐसी कंडीशन में ये OQ आपका किससे ग्रेटर होगा? OP से, बिकॉज OR एंड OP इक्वल है. सो OP इज इक्वल टू OR, नो डाउट. सिंस दिस हैपेंस, अगर हम और भी पॉइंट लेते जाएंगे तो ये OQ डैश भी ग्रेटर देन होगा OP से, बिकॉज दिस पॉइंट इज इक्वल टू द रेडियस.
So, so this happens every point for which lie outside the circle except P. Since OP is the shortest of all distances from point O to the tangent XY, so OP is perpendicular to the XY. इतना सा लॉजिक आपको लिखना है ये थ्री लाइन्स का, और ये आई थिंक थ्री लाइन्स थ्री मार्क्स की थ्योरम है आपके लिए, नो डाउट अबाउट इट. सो लेट्स वी टेक नेक्स्ट थ्योरम नंबर फोर. द थ्योरम इज द लेंथ ऑफ द टेंजेंट्स ड्रॉन फ्रॉम द एक्सटर्नल पॉइंट टू ए सर्कल आर इक्वल. वेयर इज द एक्सटर्नल पॉइंट? दिस इज पी. टेंजेंट्स आर पी क्यू एंड पी आर. वी हैव टू प्रूव दैट पी क्यू इज इक्वल टू पी आर, नो डाउट. गिवन में हो जाएगा सर्कल, लेट द सर्कल विद सेंटर ओ. पी क्यू एंड पी आर आर टू टेंजेंट्स टू द सर्कल. प्रूफ टू प्रूफ में आएगा पी क्यू इज इक्वल टू पी आर, लेंथ ऑफ द टेंजेंट्स आर इक्वल, इतना ही सफिशियंट है. नाउ कंस्ट्रक्शन इज वेरी इंपॉर्टेंट. ज्वाइन ओ क्यू ओ आर एंड ओ पी. देखिए डॉट लाइन से मैंने सभी ज्वाइन करके रखे हैं. सिंस पी क्यू इज ए टेंजेंट, सो फाइनली ओ क्यू इज परपेंडिकुलर टू द पी क्यू. अभी अभी जो थ्योरम हमने प्रूव की है, रेडियस टू द टेंजेंट. थ्योरम वन नहीं लिखना है, यहाँ लिखना है रेडियस टू द टेंजेंट. अंडरस्टैंड? सो रेडियस टू द टेंजेंट ऑलवेज परपेंडिकुलर, करेक्ट. सो ओ क्यू पी एंगल बिकम 90 degree. यस इट इज 90. सिमिलरली ओ आर पी ऑल्सो 90 degree, नो प्रॉब्लम. बट वी स्टार्ट फ्रॉम द ट्राइंगल ओ आर पी, इट विल बी राइट ट्राइंगल. सो इफ यू हैव टू राइट ट्राइंगल्स हियर, सो फर्स्ट वी विल राइट हियर ओ क्यू इज इक्वल टू ओ आर. वाई? बिकॉज दीज आर द रेडियस ऑफ द सर्कल. यस, रेडियाई ऑफ द सेम सर्कल. OP is equal to OP common. Yes, it is common in these two triangles. Then triangle or एक angle आपने लिख ही दिया होगा, ये Q angle Q is equal to angle R each 90 degree. वो प्रूफ किया है ऊपर हमने, प्रूफ डबम. ओके 90 degree. सो ट्राइंगल ओ क्यू पी कॉन्ग्रेंट टू द ट्राइंगल ओ आर पी बाई सी पी सी टी. दिस लास्ट टू लेटर्स क्यू पी और आर पी, अब इसको रिवर्स में बोलेंगे पी क्यू इज इक्वल टू पी आर, हैंस प्रूव्ड बाई सी पी सी टी. एंड द कॉन्ग्रेंसी इज बाई आर एच एस कॉन्ग्रेंसी रूल. सो माई डियर स्टूडेंट्स, दीज फोर थ्योरम्स आर वेरी इंपॉर्टेंट. ऑल्टरनेट डे पर अगर आप मेरा ये वीडियो कंटिन्यूस देखते रहेंगे अप टू द एग्जामिनेशन, ये पक्का मान लीजिए इन फोर थ्योरम्स में से आपको 100% मिनिमम 10 मार्क्स का मटेरियल मिलेगा. सो थैंक यू वॉचिंग माई वीडियो. ऑल द बेस्ट. प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर करते चले जाइए ताकि मैं और वीडियोज़ आपके लिए बनाता रहूँ. ऑल द बेस्ट. टेक केयर.